3 ऐसे तबाहीदार गैजेट्स जिन्हें मोदी जी चाइना से खरीद कर लाए थे और लास्ट वाला तो हमेशा अपने जेब में रखते हैं। उससे पहले पापा की शेरनी लाइक करो और असली मर्द लाइक करके सब्सक्राइब कर दो। नंबर 1, गेमिंग फिंगर ट्रिगर्स। गेम खेलते समय ये ट्रिगर्स आपकी फायरिंग और स्कोपिंग को सुपर फास्ट बना देते हैं। बस फोन पर लगाओ और प्रो प्लेयर जैसी फीलिंग पाओ। नंबर 2, मल्टीपल स्क्रीन लैपटॉप। ये गैजेट आपके लैपटॉप में एक्स्ट्रा स्क्रीन जोड़ देता है। एक साथ कई काम करके आपकी प्रोडक्टिविटी को नेक्स्ट लेवल पर पहुंचा देता है। नंबर 3, कूलिंग लैपटॉप स्टैंड। इसमें लगे फैन लैपटॉप को ठंडा रखने में मदद करते हैं, जिससे ओवरहीटिंग कम होती है और लंबे समय तक स्मूथ परफॉर्मेंस मिलती है।